नमस्कार लोक महाराष्ट्र पत्रात आपले स्वागत आहे मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन प्रकल्पाचं काम वेगानं सुरू आहे अशी माहिती रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव यांनी आज लोकसभेत प्रश्नोत्तराच्या तासात दिली पाचशे आठ किलोमीटर पैकी तीनशे वीस किलोमीटर वर पाया स्तंभ आणि वायाडक उभारणीचं काम पूर्ण झालं आहे असं त्यांनी सांगितलं महाराष्ट्रात मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे नेतृत्व सरकार बुलेट ट्रेल बुलेट ट्रेन एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी इंटेंसिव प्रोजेक्ट है जो अगर हम देखें एक नॉर्मल कोई भी गाड़ी हो जब तक वो गाड़ी 50 60 100 की स्पीड से चलती है तो उसके जो वाइब्रेशंस होते हैं जिस तरह का उसका जो इम्पैक्ट होता है ट्रैक और रेल के बीच में वो बहुत कम होता है लेकिन जैसे ही गाड़ियाँ 250 किलोमीटर की स्पीड से ज़्यादा चलने लगती है तो उसके डिज़ाइन में बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटीज आ जाती है मान्य अध्यक्ष जी इसीलिए बुलेट ट्रेन की डिज़ाइन पे एक गहन अध्ययन के साथ बहुत ध्यान से और जापान के जो सबसे अच्छे एक्सपर्ट्स हैं उन एक्सपर्ट्स के साथ चर्चा करके डिटेल डिज़ाइन किया गया है इसका जो फाउंडेशन है और जो पिलर है और जो डक्ट है अध्यक्ष जी उस करीब करीब उसमें 320 किलोमीटर का प्रोग्रेस हो गया है टोटल प्रोजेक्ट 508 किलोमीटर का है उसमें से 320 किलोमीटर ऑलरेडी फाउंडेशन फेयर और वायडेक बन चुका है महाराष्ट्र में काम में शुरू में थोड़ी देरी हुई थी लेकिन जैसे ही श्री शिंदे जी और श्री देवेंद्र फडणवीस जी की सरकार आई तुरंत उन्होंने सारी परमिशंस ली और अब महाराष्ट्र में भी सारा लैंड एकविजन का, का काम कंप्लीट हो गया है डी सी स्टेशन का काम बहुत तेजी से चल रहा है मान्य अध्यक्ष जी इसमें एक और बहुत ही यूनिक चीज है समुद्र के नीचे करीब 30 मीटर नीचे एक टनल बन रही है वो टनल 21 किलोमीटर की है वो भारत में पहली अंडर सी टनल बनेगी ट्रांसपोर्टेशन प्रोजेक्ट की उसका काम भी चालू हो गया है बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट पे मान्य अध्यक्ष जी बहुत ही तेजी से संपादना च काम पूर्ण है कामही वेगानं सुरू आहे असं त्यांनी सांगितलं या प्रकल्पात समुद्राच्या सुमारे तीस मीटर खाली एकवीस किलोमीटरचा बोगदा तयार करण्याचं कामही प्रगतीपथावर आहे असं त्यांनी सांगितलं पुढील बातम्यासाठी साठी चॅनलला लाईक व सबस्क्राईब करा धन्यवाद